बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये हम आए हैं आज आपको एक तारीख़ी और एक रोमानवी जगह दिखाने के लिए। रोमानवी इसलिए कि यहाँ पे दो आशिक और माशूक पनाह लेने पे मजबूर हुए थे। ये बोर्ड भी आपको नज़र आ रहा है, इस बोर्ड पे एक किस्सा मुख्तसर लिखा हुआ है। ये जो झील सैफ अल मलूक है, इस हवाले से जो किस्सा मशहूर है वो यही है कि यहाँ पे शहज़ादी बदियुज्जमाल अपनी दीगर सहेलियों के साथ, जो परियां थी वो भी परी थी, वो आके नहाती थीं। एक देव भी उस पर फ़रेफ्ता था, आशिक था। और मिस्र का एक शहज़ादा सैफ अल मलूक भी उसका आशिक था। वो फिर शहज़ादी के हुसूल के लिए, परी के हुसूल के लिए यहाँ आया था। और उस देव ने जब उन दोनों को इकट्ठे देखा तो कहते हैं वो इतना गुस्सा आया कि उसने, बाद लोग कहते हैं कि पाँव मार कर, कुछ कहते हैं कि हाथ मार कर वो झील तोड़ दी और उस झील का पानी आ गया। तो फिर ये वादी कागान सारी सैलाब में डूब गई थी। और उस वक्त शहज़ादा सैफ अल मलूक और बदियुज्जमाल ने इस गार में पनाह ली थी, जो हम आपको अभी थोड़ा सा दिखाते हैं। ये अगर कैमरा में हमारे साथी आपको दिखा सकें, ये अभी हम इसके अंदर भी जाएंगे, आपको दिखाएंगे भी कि इसके अंदर है क्या। और ये पहली मरतबा हम आपको अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए दिखाने की कोशिश करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये बहुत तंग रास्ता है नाज़रीन। ये हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि बमुश्किल अब एक बंदा इसमें दाखिल हो सकता है। ये अगर आप देख लें यहाँ से, बहुत तंग रास्ता है, बल्कि बाज़ औक़ात किसी को पता भी नहीं चलता कि अंदर कोई गार है, कोई कमरा है, क्या है। लेकिन हम आज आपको अभी ये दिखाएंगे इंशाअल्लाह। ये आ रहे हैं जी, हम कैमरामैन साथी हमारे साथ हैं। ये बड़ी मुश्किल से हम अंदर दाखिल हुए हैं। और इसके मुतालिक ये मशहूर है कि इसमें अंदर कुछ आवाज़ें आती हैं। अंदर मुकम्मल तौर पे अंधेरा है। मैं किसी साथी को कहता हूँ कि वो ज़रा हमसे आगे आ जाए। ये थोड़ा सा लाइट लगाइए और ये देखिए, ये तो पूरा कमरा बन गया। ये देखें, लाइट अनस इधर आए, ये हमें कमरा ज़रा दिखाएं। ये है वो कमरा, हम लाइट में आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। बंद करो आप किए। हाँ, इस यहाँ से आके दोबारा जोड़ लेंगे, ठीक है। और अभी थोड़ा सा आप अनस भाई वो सामने चले जाए, अनस इस ऊपर पत्थर पे चले जाए और वहाँ से ना लाइट लगा के आप दिखाएंगे। और आसिफ भाई आप थोड़ा सा नीचे चले जाए। ये आप देखिए जितना रास्ता तंग था, और ये देखिए पूरे कमरे है। अब बस आप ये देखें, नीचे से आप निकालें इसको ना थोड़ा सा, मुझे तो होगा अच्छा होगा। ये है वो कमरा। ये थोड़ा सा पीछे भी अगर मैं कोशिश करूँ, ये पीछे तक ये कमरा था, जिसके मुतालिक दास्तानों में मशहूर है। मियाँ मोहम्मद बख्श ने इस किस्से को एक अमर कर दिया था। और ये मशहूर है कि यहाँ पे, अब तो इधर पत्थर गिरे हुए हैं, लेकिन ये पत्थर अगर नहीं थे तो ये बैठने के लिए ये जगह बड़ी मौजूद थी। और कहते हैं कि यहीं पे शहज़ादा सैफ अल मलूक और बदियुज्जमाल ने पनाह ली थी उस देव से बचने के लिए। तो हम ख़ुद भी पहली मरतबा यहाँ पे आए हैं। और इसको शहज़ादा सैफ अल मलूक का गार भी कहा जाता है। और ये नारान बाज़ार से थोड़े से फासले पे है। तो जब किसी को, आप लोगों को मौका मिले, आप लोग आते हैं, जब झील सैफ अल मलूक जाते हैं, वहाँ पे आप ये दास्तान सुनते हैं, तो उसके बाद कोशिश करें कि बाज़ार के करीब ही ये जगह है, यहाँ पे भी ज़रूर आएँ। लेकिन बस कोशिश ये करें कि यहाँ पे गंदगी ना फैलाएँ। ये बहुत सारी यहाँ प्लास्टिक की गंदगी है। ये अंदर तक ये जगह गई हुई थी, अब तो ये बंद है। ज़ाहिर है हज़ारों साल गुज़र चुके हैं। और कभी कभार यहाँ पे सुना है कि लोगों को आवाज़ें भी आती हैं। अब वो आवाज़ें किसकी हैं, पत्थरों की हैं, पानी की हैं, तो कुछ अजीब अजीब आवाज़ें बाज़ लोगों को सुनाई देती हैं। वो जिन आवाज़ों की तलाश में हम आए थे, वो जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि लोग कहते हैं इधर आवाज़ें आती हैं, तो उन आवाज़ों की तलाश में रोज़ सुनने के लिए हम आज यहाँ पर आए थे। लेकिन ये मेरे साथी भी खड़े हैं, हमें अभी तक कोई आवाज़ ऐसी सुनाई नहीं दी। तो बस ये बाज़ औक़ात होता ऐसा है कि वो ज़ेब दास्तान के लिए बहुत सारी चीज़ें मशहूर हो जाती हैं। हमने यहाँ पे कई मिनट गुजारे हैं, अभी तक कोई आवाज़ नहीं आई। अंधेरा बहुत है, कोई शक नहीं इसमें, और डर भी लगता है बाज़ औक़ात। ये बड़े बड़े पत्थर हैं, ये किसी भी वक्त गिर सकते हैं, एक रिस्क भी होता है। लेकिन ज़ाहिर है ऐसी जगह देखने के लिए इंसान को फिर रिस्क उठाना पड़ता है। अब हम वापस निकल रहे हैं। ये रास्ता सिर्फ देखते जाएँ, ये बहुत तंग रास्ता है, यानी बहुत ज़्यादा जो वज़नी बंदा होगा वो बमुश्किल इसमें एंटर हो सकेगा। ये नाज़रीन ये देखें, ये हुकूमत की तरफ से यहाँ पे बेंच रखे हुए हैं। ये आप बैठ भी सकते हैं, लोग आग भी जला लेते हैं जब सर्दी होती है। और गन डालने के लिए डस्टबिन भी वहाँ पे मौजूद है। और ये आप
لیکن بدقسمتی کیا ہوتی ہے کہ ہم لوگ صفائی کی عادت نہیں اپناتے. ہم گند اسی جگہ پہ ڈالتے ہیں, جگہ جگہ پہ پھینک دیتے ہیں. ہم نے اندر بھی آپ کو دکھایا یہ ڈسٹ بن لگا ہوا ہے. تو خدا کے لیے آپ جب یہاں آئیں, جب آپ جھیل سیف الملک جاتے ہیں تو جو دائیں راستہ جھیل کی طرف مڑتا ہے تو بایاں راستہ اسی سڑک سے اس غار کی طرف آتا ہے, اور بمشکل کوئی 100 گز فاصلے پہ پھر اس غار کی طرف آپ آ سکتے ہیں. اس مرتبہ جب بھی آئیں ہم آپ کو یہ مشورہ دیں گے ضرور اس غار کا وزٹ کریں, اور لیکن صفائی کا خیال رکھیں, اپنا خیال بھی رکھیں. خدا حافظ.